Hello my dear viewers, welcome back to my channel. Today in this video I have brought question answer of this poem Abhinav Git. Explanation of this poem already I have uploaded. That video link I'll drop in the description box. You can take from there. Now let's move on to the first main. एक वाक्य में उत्तर लिखिए. Write the answer in one sentence. First one is फूल सदा कैसे रहते हैं. How do flowers last forever? Answer is फूल सदा हंसते रहते हैं. तो फूल सदा कैसे रहते हैं? फूल सदा हंसते रहते हैं. दिस इज द आंसर. सो फ्लावर्स ऑलवेज स्माइल. देन सेकेंड वन इज फूल किस तरह से झड़ते रहते हैं. तो फूल खिल खिल कर झड़ते रहते हैं. दिस इज द आंसर. फूल खिल खिल कर झड़ते रहते हैं. तो हाउ डू द फ्लावर्स कीप फॉलिंग. तो द फ्लावर्स कीप blooming and falling. So flowers bloom beautifully and then gradually wither and fall. It is a natural rule that whatever blossom will eventually it will fall. It is natural. तो फूल खिल खिल कर झड़ते रहते हैं. Okay, then third number question is फूल की छवि कैसी होती है. तो व्हाट इज द इमेज ऑफ अ फ्लावर. आंसर इज फूल की छवि रंग बिरंगी मोहक सी होती है. तो द इमेज ऑफ द फ्लावर इज लाइक अ कलरफुल स्टैम्प. और जिसका अर्थ है कि फूल देखने में बहुत सुंदर है ना. तो फूल बहुत सुंदर और आकर्षक होते हैं. जैसे मोहक किसी भी चीज़ पर अपनी छाप छोड़ देती है, वैसे ही फूल क्या करते हैं, अपनी सुंदरता और खुशबू से हमारे मन पर एक खास प्रभाव डालते हैं, है ना. उनके अलग अलग रंग होते हैं. तो अलग अलग रंगों के फूल होते हैं. तो अलग अलग और फूल और खुशबू हमारे मन को प्रसन्न कर देते हैं. और देयर डिफरेंट कलर्स एंड प्लेजेंट एरोमा ब्रिंग जॉय टू आवर हार्ट्स. सो फूल की छवि रंग बिरंगी मोहक होते हैं. ओके, तो देन नेक्स्ट में 2-3 वाक्य में उत्तर लिखे. राइट द आंसर इन 2-3 सेंटेंस. फर्स्ट वन इज फूल सब जग को किस रीति से सुरभित करते हैं. तो हाउ डू फ्लावर्स परफ्यूम द होल वर्ल्ड. तो फूल आंसर इज फूल अपनी रंग बिरंगी मोहक छवि से अपने अंतर की सुगंध से तन से मन से निज जीवन से सब जग को सुरभित करते हैं. तो flowers with their colorful appearance then spread fragrance from their essence to our body, mind and entire existence, filling the whole world with their aroma. सब जग को सुरभित करते हैं. ओके, देन सेकेंड नंबर क्वेश्चन इज फूल सदा हमसे क्या कहते हैं. तो व्हाट डू फ्लावर्स ऑलवेज से टू अस. आंसर इज फूल सदा हमसे कहते हैं कि सदा सबसे हिल मिल के रहो, जीवन के कष्ट को हंस कर सहो और सबको सुख देकर रहो. तो ये फूल हमसे कहते हैं. तो फ्लावर्स ऑलवेज टेल अस टू always be harmony with everyone, bear the pain of life with a smile and keep giving happiness to everyone. तो सबको सुख देकर रहो. देन थर्ड वन इज जीवन में कष्ट कैसे सहना चाहिए. तो हाउ शुड वी फेस डिफ़िकल्टी इन आवर लाइफ. आंसर इज जीवन में कष्ट हमें सदा हंसकर सहना चाहिए. तो वी मस्ट ऑलवेज फेस अ हार्डशिप इन आवर लाइफ विद अ स्माइल. ओके, देन नेक्स्ट मेन नमूने के अनुसार कविता की पंक्तियों को गद्य में रूपांतरित कीजिए. तो कन्वर्ट द लाइन्स ऑफ द पोएम इनटू प्रोज एज पर द एग्जाम्पल. और अभिनव गीत एक कविता है. इस कविता की जो कुछ
पंक्तियों इसको गद्य के में रूपांतरित करके लिखना है। तो एक नमूना, रहो सदा सबसे हिल मिलकर। तो पहले गद्य और प्रोज ये क्या है? प्रोज और गद्य वह शैली है जिसमें भाषा सरल और स्वाभाविक रूप से आते हैं और बिना किसी छंद और तुकबंदी के प्रयोग किया जाता है। और यू कैन से प्रोज इज अ फॉर्म ऑफ राइटिंग दैट यूजेस नेचुरल एंड स्ट्रेट फॉरवर्ड लैंग्वेज विदाउट एनी राइम और स्टैंजा। ओके, तो हियर नमूना और एग्जाम्पल, दे हैव गिवन वन एग्जाम्पल, रहो सदा सबसे हिल मिलकर। इसको अगर गद्य में रूपांतरित करें तो कैसे करें? सदा सबसे हिल मिलकर रहो। ओके, देन नेक्स्ट फर्स्ट नंबर क्वेश्चन इज कष्ट सहो जीवन में हंसकर। तो आंसर गद्य में क्या कैसे होगा? जीवन में हंसकर कष्ट सहो। ओके, देन नेक्स्ट वन, जियो सदा सबको सुख देकर। गद्य में कैसे लिखे? सदा सबको सुख देकर जियो। ओके, देन नेक्स्ट मेन, पद्य भाग पुण्य कीजिए। तो हियर यू हैव टू कंप्लीट दिस पोएम फ्रॉम हियर, फूल सदा टू टिल देयर, सुरभित करते हैं। तो यू हैव टू सी द पोएम, फूल सदा हंसते रहते हैं फ्रॉम हियर टू देयर। फूल सदा हंसते रहते हैं, खिलखिल कर झरते रहते हैं, रंग बिरंगी मोहक छवि से, अपने अंतर की सुगंध से, तन से मन से निज जीवन से सब जग को सुरभित करते हैं। फूल, सो टिल हियर यू हैव टू राइट एंड फिल इन द ब्लैंक्स। द नेक्स्ट मेन, नीचे लिखी पंक्तियों का भाव अपने शब्दों में लिखिए। तो हियर they had given one stanza. You can write the meaning of the following lines in your own words. कष्ट सहो जीवन में हंसकर, जियो सदा सबको सुख देकर, फूल यही हमसे कहते हैं, फूल सदा हंसते रहते हैं। तो हाउ इट विल कम? मीनिंग, इस पंक्ति का अर्थ ये है कि हमें जीवन में आने वाले कष्टों को मुस्कुराते हुए सहना चाहिए और हमेशा दूसरों को खुशियाँ देनी चाहिए। फूल हमें यही सिखाते हैं कि वे खुद मुरझा जाते हैं लेकिन अपनी खुशबू और सुंदरता से सबको आनंद देते हैं। फूल हमेशा खिले रहते हैं और हमें भी सिखाते हैं कि हमें हर परिस्थिति में मुस्कुराना चाहिए। ओके, तो दिस लाइन्स मीन्स दैट वी शुड faced the hardship of life with a smile and always try to bring happiness to other. फूल हमें यही सिखाते हैं कि वे खुद मुरझा जाते हैं लेकिन अपनी खुशबू और सुंदरता से सबको आनंद देते हैं। तो फ्लावर्स teach us this lesson because they wither away but still spread their fragrance and beauty to make everyone happy. देन फूल हमेशा खिले रहते हैं और हमें भी सिखाते हैं कि हमें हर परिस्थिति में मुस्कुराना चाहिए। तो फ्लावर्स ऑलवेज ब्लूम विद जॉय एंड दे इंस्पायर अस टू स्माइल इन एवरी सिचुएशन। ओके, द नेक्स्ट मेन,